अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका तबीब हकीम लियाकत अली खिची, क्वालिफाइड गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर, और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल खिची हर्बल टिप्स। दोस्तों, आज हम खुश्क खांसी का घरेलू इलाज पढ़ेंगे। यानी आज का जो हमारा टॉपिक है वो है खुश्क खांसी का घरेलू इलाज। तो दोस्तों, जैसा कि नाम से जाहिर है, खुश्क खांसी तो जिस्म में खुश्की की ज्यादती से रूनुमा होने वाली एक कैफियत है जिस्म में खुश्की और तेजाबियत का गलबा हो जाता है, जिसकी वजह से फेफड़ों में सोजिश हो जाती है। और इस सोजिश को दूर करने के लिए तबीयत मुदब्बराए बदन यानी हमारे जिस्म का मुदाफ़ियाती निज़ाम खांसी को पैदा कर देता है ताकि इस सोजिश को दूर किया जा सके। खांसी एक अलामत है, एक कैफियत है, जबकि सोजिश एक सबब है। तो हमने सबब को दूर करना है, यानी सोजिश का इलाज करना है, अलामत का इलाज नहीं करना। क्योंकि अगर हम खांसी का रोकने की कोशिश करते रहेंगे तो जैसे ही हम दवा छोड़ेंगे खांसी फिर जाहिर होगी, और अगर हम सोजिश का इलाज कर देंगे तो सोजिश दूर होते ही खांसी मुस्तकिल बुनियादों पर दूर हो जाएगी। इसलिए खांसी रोकने की बजाय सोजिश का इलाज करना चाहिए, खांसी खुद ब खुद दूर हो जाएगी। अब हम देख लेते हैं जी कि इसके असबाब क्या हैं। तो दोस्तों, हमने पढ़ा कि हमारे जिस्म में जो 50% अमराज हैं वो खाने पीने की बेतदाली से पैदा होते हैं, 25% अमराज कैफियत से पैदा होते हैं, यानी सर्दी गर्मी खुश्की तरी, और 25% अमराज नफ्सियाती रवैयों से, यानी डर खौफ लज़्ज़त मुसर्रत और गम और गुस्से की कैफियत की वजह से पैदा होते हैं। तो असबाब में देखें तो खुश्क अग़ज़िया का ज़्यादा इस्तेमाल, जिनमें मछली है, बड़ा गोश्त है, फास्ट फूड है वगैरह वगैरह, पेप्सी यानी कोला मशरूबात भी सारे इसी में आ जाते हैं। इसके अलावा मुसलसल खुश्क माहौल में रहना और लज़्ज़त व मुसर्रत के जज्बात में रहना, तो ये भी इसके मुसलसल असबाब हैं। अब चलते हैं इसकी अलामात कि इसकी अलामात क्या होंगी। तो दोस्तों, इसकी अलामात में मेन यानी मोटी मोटी जो अलामात हैं उसमें सबसे पहले तो कब्ज़ होगी, गैस होगी, मुसलसल खुश्क खांसी होगी, ठीक है। और ये खांसी अद्वियात के मुसलसल इस्तेमाल के बावजूद जो है वो कम नहीं होगी, बल्कि अद्वियात के इस्तेमाल से ज़्यादा हो जाती है। ख़ास तौर पर जदीद अद्वियात को जब इस्तेमाल किया जाता है, खांसी के शरबत को इस्तेमाल किया जाता है, तो क्योंकि उसमें अफ्यून के मुरक्कबात इस्तेमाल किए जाते हैं जो कि बज़ाते खुद एक खुश्क दवा है, तो उन अद्वियात और उन सिरप के मुसलसल इस्तेमाल से खांसी जो है वो ज़्यादा हो जाती है। तो अब हम चलते हैं इसके इलाज की तरफ। तो इसका इलाज हम दो सूरतों में करते हैं। नंबर 1, ठीक है, अगर हरारत की कमी है, ठीक है, यानी उजलाती असाबी में खुश्क सर्द मिजाज में, तो इसमें हम गुदी उजलाती और गुदी असाबी तक अद्वियात दे सकते हैं, जिससे ये खांसी दूर हो जाएगी। तो उसमें जो चीज़ हम इस्तेमाल करते हैं, इसमें तेज़पात बहुत मुफीद दवा है, अजवैन देसी है, इससे भी खुश्क खांसी दूर हो जाती है, पुदीना है, इससे भी खुश्क खांसी दूर हो सकती है, काली मिर्च है और अदरक है, ठीक है जी। ये मुफरिदात इस्तेमाल कर लें या इन सब को मिलाकर सफूफ कर लें और 1 ग्राम दिन में 3 बार इस्तेमाल करें, तो तब भी
खुश्क खांसी जो है वो दूर हो जाती है। अच्छा, अब आते हैं खुश्क खांसी की दूसरी किस्म जो कि बेहद शदीद होती है और इसमें रतूबात की शदीद किल्लत होती है। ये होती है जी उज़लाती गदी तहरीक में, और इसमें रतूबात बिल्कुल मुंजमद हो जाती हैं, सांस की नाली जो है वो सिकुड़ जाती है, फेफड़े भी सिकुड़ जाते हैं, जिसकी वजह से शदीद खुश्क खांसी होती है। तो ऐसी सूरत में हमें रतूबात पैदा करके, यानी ऐसी रतूबात जो कि गर्म होती हैं, उनसे इसका इलाज करना चाहिए। तो उसके लिए जो नुस्खा बेहद मुफीद है और घर पर आप आसानी तैयार कर सकते हैं वो लिख लें। इसमें पहले नंबर पर है मग़ज़ बादाम, और ये मीठा होना चाहिए, शीरी होना चाहिए। और इसके अलावा जो दूसरी चीज़ है वो है जनाब सौंफ, साफ सुथरे और उम्दा लें। और तीसरी चीज़ है छोटी इलायची, ठीक है। और चौथी चीज़ है कोज़ा मिस्री। इसकी जगह आप चीनी भी मिला सकते हैं, शक्कर भी मिला सकते हैं, और अगर कोई मरीज़ शुगर का मरीज़ है तो वो इनको ना मिलाएं। ये आप बराबर वज़न ले लें, ठीक है जी। बराबर वज़न लेकर इसको इंतहाई बारीक पाउडर बना लें, और 2 चम्मच चाय वाले, ठीक है, ये दिन में 3 बार आपने इस्तेमाल करना है। और उसके इस्तेमाल का तरीक़ाकार ये है कि ये सफ़ूफ आपने मुंह में डाल के इसको चूसना है, यानी इसको पानी से नहीं लेना या निगलना नहीं है, बल्कि ये बेहतरीन और शीरीं सफ़ूफ होता है। इसको मुंह में डाल के चूसते रहें, ऊपर से पानी वगैरह इस्तेमाल ना करें, तो बहुत जल्द ही खुश्क खांसी से निजात मिल जाती है, जो कि आपको बड़े बड़े महंगे इलाज से भी निजात नहीं मिलती। और ये खुश्क दमा में भी ये इलाज बहुत ज़्यादा कारगर है। और अगर कब्ज़ है तो कब्ज़ भी इससे दूर हो जाती है। और अगर कब्ज़ शदीद है तो फिर आप इस सफ़ूफ को इस्तेमाल करने से पहले बादाम रोगन लें, उसके 2 चम्मच 1 कप नीम गर्म दूध में डाल के इस्तेमाल करें, कब्ज़ दूर हो जाएगी। फिर ये सफ़ूफ इस्तेमाल करें तो बहुत जल्द ही खुश्क खांसी से निजात मिल जाएगी। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और दोस्तों को शेयर कीजिए, और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि और भी अच्छी वीडियोस आपको मिल सकें।